नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर निशांत शर्मा है। आज हम बात करेंगे हिमालय की सप्लीन टैबलेट के बारे में। हिमालय की सप्लीन टैबलेट जो है, इसमें ये प्योर आयुर्वेदिक मेडिसिन है। इसमें आपको ये एंटी इन्फ्लेमेटरी है। आपकी बॉडी में किसी भी तरह का कोई इन्फेक्शन है, जैसे आपको सर्दी, खांसी, बुखार, जुकाम हो जाता है, तो उसके लिए मेडिसिन बहुत अच्छे से आपको काम करेगी। इसकी जो डोज़ है, आपको इनिशियली 2 गोली दिन में 2 बार ले सकते हैं खाने के बाद में। इसमें जो कंटेंट हैं, जो दवाई इसमें पड़ा है, आप देख सकते हैं। इसमें आपको गुडुचि मिलेगा, मंजिष्ठा मिलेगा, अम्लकी, शीघ्रु, यष्टिमधु, ये सब दवाई जो है एंटी इन्फ्लेमेटरी काम करती है। एंटी इन्फेक्शन, आपका इम्यूनिटी डाउन होता है, मेनली ये इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने का काम करती है। ये जो सप्लीन टैबलेट है, इसको आपको ईयर में कोई प्रॉब्लम है उसमें आप ले सकते हैं। टॉन्सिल्स है, टॉन्सिल का कोई इन्फेक्शन है, थ्रोट का कोई प्रॉब्लम है, टूथ में अगर दर्द होता है, आपको टूथ एक है, उसमें ले सकते हैं। जॉइंट पेन में ले सकते हैं। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन है, बॉडी में किसी भी तरीके का इन्फेक्शन है, पेशाब में कुछ जलन होता है, तो उसमें इसको आप ले सकते हैं। ये जो दवाई है, इसकी जो एमआरपी है अभी रुपीज़ 150 है। तो ये टोटल इसमें जो कंटेंट है 60 टैबलेट है। ये मेडिसिन आपको स्पेशली जब आपको अभी ये मौसम जब चेंज होता है, तो लोगों की इम्यूनिटी थोड़ी डाउन हो जाती है, तो उस टाइम के लिए ये मेडिसिन बेस्ट है। आप इसको 1 महीने या 2 महीने तक ले सकते हैं अगर आपका प्रॉब्लम ज़्यादा है। इस तरीके से ये मेडिसिन बहुत अच्छा से काम करता है। इसको आप रेगुलरली लीजिए। जब आपका सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार कुछ होता है, तो इसमें आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट देती है। इसके अलावा आप अपना थोड़ा डाइट थोड़ा मेंटेन करिए, खान पीन में थोड़ा ध्यान रखिए। जिन चीज़ों से आपका सर्दी, खांसी, बुखार या कोई भी इन्फेक्शन बढ़ता है, उन चीज़ों को मत लीजिए। योगा, प्राणायाम करिए। ये रिव्यू था सप्लीन के बारे में। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, और अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट में करके मुझसे बात कर सकते हैं। जी, थैंक यू।